अस्सलाम वालेकुम। ये हम आए हैं सुजुकी कंपनी में, क्योंकि गाड़ियों का काम अगर करवाना है, घर के लिए घर की गाड़ी का काम अगर करवाना है तो कंपनी से अच्छा काम कहीं नहीं होता। ये कंपनी है। ये गाड़ी जैक पे लग रही, जैक पे लगने के बाद इसका काम शुरू होगा। ये जी सुजुकी कंपनी का जैक है। ये गाड़ी हमारी ऊपर हुई है। गाड़ी के ब्रेक पैड, ब्रेक शू होते हैं, और ये जो इन्होंने पॉलिश किए हैं इसको ब्रेक पैड कहते हैं। वैसे हम ज़्यादा इसको तवे भी बोलते हैं। तो इन्होंने टूल भी लगाया और प्रॉपर इनकी सफाई भी इन्होंने की है। कंपनी में जितना भी काम होता है बड़ा ज़बरदस्त होता है। हम जब भी आते हैं गाड़ी का काम करवाने कंपनी में तो बड़े सेटिस्फाई होके जाते हैं। अब जो काम इन्होंने किया इससे ब्रेक और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। ये जी तायर भाई हमारे टैपट कर रहे हैं। गाड़ी की असल में ट्यूनिंग हो रही, इसके टैपट थोड़े जाम थे। अभी इसको प्रॉपर सेट कर रहे हैं। इससे गाड़ी के पेट्रोल को भी, साउंड को भी बड़ा फ़र्क पड़ेगा। जब भी आप ट्यूनिंग कराएं टैपट करवाएं लाजमी। देखें